हाय एवरीवन, नमस्ते, वेलकम टू इंग्लिश पाठशाला। स्वागत करता हूं आपको इंग्लिश पाठशाला में। और आज के हम इस वीडियो पे डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंटरेस्टिंग इडियम्स के बारे में, जो कि फ्रिक्वेंटली यूज्ड किए जाते हैं आपके डे टू डे कॉन्वर्जेशन में। अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इडियम्स फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। तो डू वॉच दिस वीडियो टिल द एंड एंड एंजॉय दीज इडियम्स। एंड इफ यू ट्रूली लाइक द वीडियो, इफ यू ट्रूली फाइंड इट वर्दी, useful, fruitful, do subscribe, do like and do share among your friends. So without further delay, let's get started. The first one in my list I have for you: leave no stone unturned. What does it mean? Leave no stone unturned. It means use all available means. कोई कसर ना छोड़ना किसी काम को करने के लिए, किसी चीज को पाने के लिए। कहते हैं मैंने शिद्दत से कोशिश की है, कोई कसर ना छोड़ना। तो that's called leave no stone unturned. Example: You should leave no stone unturned to get this job. आपको इस जॉब को पाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़नी चाहिए। तो that's called leave no stone unturned. Second one for you: Stick to your guns. Stick to your guns. What does it mean? It means remain faithful to the cause. मतलब आप अपनी बातों पे डटे रहना, जो आप कमिटमेंट कर रहे हैं उस कमिटमेंट को फॉलो करना, अपनी बातों पे बने रहना। तो that's called stick to your guns. We started the NGO not with a profit motive and we should stick to our guns. मतलब इस NGO को हमने स्टार्ट किया था कोई प्रॉफिट मोटिव से नहीं, और हमें अपनी बातों पे अड़े रहना चाहिए। तो that's called stick to your guns. It means remain faithful to the cause. Next one I have for you, that's called lead cat and dog life. It means lead a quarrel life. लड़ाई झगड़े वाली जिंदगी जीना, दैट्स कॉल्ड लीड अ कैट एंड डॉग लाइफ। लीड कैट एंड डॉग लाइफ इट मींस लीड अ यू नो क्वेरलसम लाइफ, क्वेरल लाइफ, लड़ाई झगड़े वाली जिंदगी जीना, दैट्स कॉल्ड लीड अ लीड कैट एंड डॉग लाइफ। दे हैव बीन लीडिंग कैट एंड डॉग लाइफ आफ्टर मैरिज। मतलब शादी के बाद वे लगातार यू नो लड़ते ही आ रहे हैं, कैट एंड डॉग लाइफ लीड कर रहे हैं। नेक्स्ट वन फॉर यू, दैट्स कॉल्ड रेन कैट्स एंड डॉग्स। रेन कैट्स एंड डॉग्स इट मीन्स रेन हैवली, बहुत ज्यादा बारिश होना, मूसलाधार बारिश होना। तो दैट्स कॉल्ड रेन कैट्स एंड डॉग्स। इट हैज बीन रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स सिंस मॉर्निंग। मतलब सुबह से ही बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, तब आप यूज करेंगे रेन कैट्स एंड डॉग्स। इट मीन्स मूसलाधार बारिश होना। सो इट हैज बीन रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स लाइफ, सॉरी, इट हैज बीन रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स सिंस मॉर्निंग। नेक्स्ट वन फॉर यू, दैट्स कॉल्ड क्राई फॉर द मून। क्राई फॉर द मून इट मीन्स क्राई फॉर इम्पॉसिबल थिंग्स, असंभव चीज के लिए रोना। जो चीजें नहीं मिल सकती, जो चीज आप नहीं कर सकते, जो चीज आपको नहीं पा सकते, उस चीज के लिए रोना, दैट्स कॉल्ड क्राई फॉर द मून। मतलब क्राई फॉर द इम्पॉसिबल थिंग्स, इम्पॉसिबल थिंग्स के लिए रोना, दैट्स कॉल्ड क्राई फॉर द मून। Why are you crying for the moon? You know, I will not let you go for a night out. आपको पता है कि मैं आपको रात में नहीं जाने दूंगा। आप क्यों ऐसी चीजों की डिमांड कर रहे हो, आप क्यों असंभव चीज के लिए रो रहे हो? Suppose that कि आप you know आपके पापा मिडिल क्लास फैमिली में बिलोंग करते हो और आप उनसे कोई लग्जरी कार, स्वयं की कार के लिए डिमांड करते हैं, तो पापा आपको बोल सकते हैं Why are you crying for the moon? And the last one I have for you, that's called cock and bull story. Cock and bull story. It means made up a story that should not be believed. मतलब ऐसी कहानी बनाना जिस पे कोई believe नहीं करता है। तो that's called cock and bull story. She made cock and bull story by being late. She made cock and bull story by being late. मतलब late हो गई इसलिए उसने मनगढ़ंत कहानी बनाई। तो ये कुछ idioms थे, that's called leave no stone unturned, stick to your guns, cry for the moon, and cock and bull story, and you know lead cat and dog life, rain cats and dogs. तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो so please do like, do subscribe and do share among your friends. और इनको आप प्रैक्टिस करिए अपने डे टू डे लाइफ में, थोड़ा सा वीडियो को पॉज करिए, एक दो बार आप सुनने की कोशिश कीजिए। ट्रस्ट मी, आप इन idioms को enjoy करेंगे अपने conversation में, और ये idioms आपके conversation में richness लेके आएंगे। तो take care of yourself and take care of your beloved one. Thank you so much.